अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। पिछली वीडियो में हमने बताया था पंखे को कैसे खोलते हैं। इस वीडियो में हम बताएंगे कि पंखे को ठीक कैसे करते हैं, उसके वायरिंग कैसे चेंज करते हैं, तारें कैसे लगाते हैं, उसे कैसे फिट किया जाता है, उसके पर वगैरह कैसे लगाते हैं। इंशाल्लाह हम प्रैक्टिकल करके बताएंगे। अगर इससे पहले आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जी तो नाज़रीन, पहली वीडियो में हमने बताया था पंखे को कैसे खोलते हैं। अब हम इसका बैरिंग चेंज करेंगे। एक बैरिंग इसका ख़राब है। अभी हम इसका बैरिंग निकालते हैं और बताएंगे कैसे चेंज करते हैं। और अगर आपको इसके मुताल्लिक़ कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और बिजली किसी और चीज़ के बारे में आपके ज़हन में कोई सवाल है तो बिजली आप पूछ सकते हैं। अब हम इसका बैरिंग निकालें हैं। इसका बैरिंग निकल गया है। ये बैरिंग ख़राब हो चुका है बिल्कुल। अब हम नया बैरिंग डालेंगे इसमें। इसको लकड़ी की किसी चीज़ के साथ ठोकना है, वैसे नहीं। हम इसमें ज़्यादा की वापसी लगा देंगे पिछली साइड पे, ये बैक साइड पे ना। हम इस बैक साइड लगाएंगे पिछली वाली प्लेट। इसको भी लकड़ी के साथ फिट करना है। इसके बोल लगाने हैं। पेच लगा के अच्छी तरह फिट करना है इसे। सिल्वर की प्लेट होती है, ज़्यादा जोर से जोड़ने लगाने की, कहीं से टूट जाए। चारों बोल्ट अच्छी तरह टाइट कर लेना है। देखना है पंखा तो घूम रहा हो आगे से। पंखा फ्री हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से इस तरह बैरिंग फिट करते हैं। हम इसकी तारें लगाएंगे, कैसे लगाते हैं। सबसे पहले इसका प्रेशर लगा लें साथ। करते हैं इसकी कैपेसिटर की तारें कौन सी हैं इनमें से।
लगानी है फर्स्ट को, दूसरी ये वाली लगानी है। अब ये स्पीडें हैं, ये हम चेक करते हैं कौन कौन सी स्पीड है। ये सबसे पहले वाली स्पीड है। चला के देख लेते हैं इसे। ये सबसे पहली है। दूसरी है, ये तीसरी स्पीड का। नाज़रीन, अब इसकी स्पीडों की तारें सिलेक्टर को लगानी है। ये पहली स्पीड है। लास्ट में ये तीसरी तार भी लगानी, तीसरी स्पीड है। तुम बाजू हमने लगा दी हैं, फड़ कर अब इस बैग बंद करते हैं। बैक साइड छज्जे को लगाएंगे। अगर कोई सवाल हो तो आप पूछ सकते हैं। जो आज भी इसके पास थोड़े से टाइट थे, इसकी वजह से हम इसे चला के इसको थोड़ा सा लगाएंगे। लग गए हैं। कोई आवाज़ नहीं है इसके अलावा। इंशाल्लाह पंखा बिल्कुल ठीक हो गया है। आप इसके वायरिंग चेंज कर सकते हैं। तो नाज़रीन मिलते हैं अगली वीडियो में।